साउंड है वो आने लगा, तो उन्होंने मुझे बताया कि टाइमिंग चेन के टेंशनर का वो साउंड है। ये देखो, ये वो टाइमिंग चेन का टेंशनर होता है, ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, इसकी वजह से टाइमिंग चेन का नॉइज़ आ रहा है। तो अभी इन्होंने काम स्टार्ट कर लिया है। सबसे पहले अभी ये स्टार्टर मोटर को निकाल रहे हैं, क्योंकि ये देखो टाइमिंग चेन के टेंशनर का लोकेशन कुछ ये साइड में है। और मैं मार्केट से चेन टेंशनर भी लेके आ चुका हूँ। ये देखो, ये वो चेन टेंशनर है कुछ इस तरह। और फ्रेंड्स, ये जेन्युइन पार्ट है। मार्केट में लोकल चेन टेंशनर इजीली मिल रहा था, वो कुछ 150-200 का था, और ये मुझे मिला है कुछ 280 रुपीज़ का। MRP है 285। तो फ्रेंड्स, मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि जेन्युइन पार्ट्स यूज़ करो, क्योंकि जेन्युइन पार्ट्स और लोकल पार्ट्स में प्राइस का ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, इसीलिए। Since we've been okay, I'm putting off what's come.